आइटम नंबर 20, सुश्री सयोनी घोष। बोलो। ये पहली बार की मान्य सदस्य चुनाव जी हाँ, बहुत अच्छी है सर, सुनिए इनका आप बीच में मत टोकना उनको और सलाह मत देना, आप पीछे सीट पे चल जाओ। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे बोलने का मौका दिया। मैं जादवपुर लोकसभा क्षेत्र से पहली बार चुनकर इस सदन में आई हूं और मैं धन्यवाद देना चाहती हूं मेरी लीडर ममता बनर्जी और अभिषेक बनर्जी का और जादवपुर लोकसभा क्षेत्र के सारे वोटरों का जिन्होंने मुझे भारी बहुमत से जिताया और इस सदन में भेज के बीजेपी को एक पैगाम दिया कि पश्चिम बंगाल में मान्य सदन में इन नेताओं को धन्यवाद नहीं होता। आप और ये प्रस्ताव बोलो। संदेश